विंटर्स में कुछ बर्ड अपना ब्रेन लिटरली बड़ा कर लेती है ताकि फूड स्पॉट्स याद रहे। ठंड के सीजन में खाना मिलना थोड़ा मुश्किल होता है। टिट फैमिली के बर्ड्स जैसे चिकडीज अपना फूड हिडन स्पॉट पे स्टोर करते हैं। इस बिहेवियर को कहते हैं कैशिंग। पर सबसे बड़ा चैलेंज कि फूड कहाँ रखा है वो याद रखना। इसलिए विंटर के टाइम साइंटिस्ट ने देखा कि इन बर्ड्स के हिप्पोकैम्पस यानी मेमोरी वाला ब्रेन पार्ट 30% तक ग्रो हो जाता है। स्प्रिंग्स और समर्स के टाइम जब फूड आसानी से मिल जाता है तब इन बर्ड्स का ब्रेन साइज नॉर्मल हो जाता है। नेचर लिटरली गिव्स देम अ ब्रेन जो सीजनली अपग्रेड हो सकता है। कमेंट में मुझे बताओ क्या आपको इस बारे में पता था?